ਇੰਸਟੀਚਿਊਟ ਦੇ ਆਨਲਾਈਨ YouTube ਚੈਨਲ ਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫੇਰ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਸੋ ਮੈਂ ਮੋਹਿਤ ਢਿੰਗਰਾ ਤੇ ਅੱਜ ਤੇ ਆਪਾਂ ਸੈਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂਗੇ ਡੇਲੀ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਆਪਣੇ ਕੁਐਸਚਨਸ ਨੂੰ। ਸੋ ਅੱਜ ਦਾ ਜੋ ਆਪਣਾ ਸੈਸ਼ਨ ਹੈ, ਅੱਜ ਦੀ ਕਲਾਸ ਆਪਣੀ ਜੋਗ੍ਰਾਫੀ ਦੀ 9th ਕਲਾਸ ਹੈ, ਜੋ ਕਿ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈਲਪਫੁਲ ਹੋਊਗੀ ਤੁਹਾਡੇ ਪੀਟੈਟ ETT2 ਐਂਡ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਅਪਕਮਿੰਗ ਐਗਜ਼ਾਮਸ ਦੇ ਲਈ। ਸੋ ਜੋਗ੍ਰਾਫੀ ਦਾ ਆਪਾਂ ਇਹ ਸੈਸ਼ਨ ਆਪਾਂ ਸਟਾਰਟ ਕੀਤਾ ਹੈ ਤੇ ਅੱਜ ਵੀ ਆਪਾਂ ਡਿਸਕਸ ਕਰਾਂਗੇ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਜੋਗ੍ਰਾਫੀ ਦੀ ਆਪਣੀ ਕਲਾਸ ਨੂੰ। ਸੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਨਸਰਸ ਦੇਣੇ, ਆਪਣੇ ਪ੍ਰੈਪਰੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਚੈੱਕ ਕਰਨਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਫਿਰ ਅੱਜ ਦਾ ਆਪਣਾ ਫਸਟ ਕੁਐਸਚਨ। ਸੋ ਫਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਦੇਖੋ ਕੀ ਹੈ, ਫਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ ਜੀ ਦਾ ਸੋਲਰ ਰੇਡੀਏਸ਼ਨ ਕਮਿੰਗ ਟੂ ਦਾ ਅਰਥ ਇਜ਼, ਯਾਨੀ ਕਿ ਧਰਤੀ ਤੇ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਸੂਰਜੀ ਕਿਰਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕੀ ਬੋਲਦੇ। ਸੋ ਆਪਸ਼ਨਸ ਹੈ ਦੇਖੋ, ਰੇਡੀਐਂਟ ਐਨਰਜੀ, ਇਨਸੋਲੇਸ਼ਨ, ਸਨਸ਼ਾਈਨ, ਟੈਰੈਸਟਰੀਅਲ ਰੇਡੀਏਸ਼ਨ ਜਾਂ ਫਿਰ ਨਨ ਆਫ ਦਿਸ। ਸੋ ਫਸਟ ਕੁਐਸਚਨ ਆਨਸਰ ਦਿਓ ਸਾਰੇ, ਸੂਰਜ ਤੋਂ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿਰਨਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕੀ ਬੋਲਦੇ। ਕਾਫੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ। ਸੋ ਜੋ ਸੋਲਰ ਰੇਡੀਏਸ਼ਨ ਅਰਥ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਦੱਸਣਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਬੋਲਦੇ। ਹਾਂਜੀ, ਸੋ ਦੇਖਦੇ ਆਪਣਾ ਫਸਟ ਆਨਸਰ ਦੇਖੋ, ਜਿਹੜੀ ਸੋਲਰ ਰੇਡੀਏਸ਼ਨ ਅਰਥ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਰਹੀ ਹੈ, ਦੇਖੋ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਸਨ ਹੈ, ਸਨ ਤੋਂ ਕੀ ਹੈ ਅਰਥ ਤੱਕ ਆਪਣੀ ਸੋਲਰ ਰੇਡੀਏਸ਼ਨ ਪਹੁੰਚ ਰਹੀ ਹੈ। ਸੋ ਕੁਛ ਰੇਡੀਏਸ਼ਨ ਤਾਂ ਕੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਆਪਣੇ ਅਰਥ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਕੁਛ ਹਿੱਸਾ ਆਪਣੇ ਅਰਥ ਦਾ ਉਹ ਕੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਬਾਹਰ ਨੂੰ ਰਿਫਲੈਕਟ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੁਸ਼ਚਨ ਕੀ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ, ਜਿਹੜੀ ਸੋਲਰ ਰੇਡੀਏਸ਼ਨ ਆਪਣੇ ਅਰਥ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆ ਜਾਂਦੀ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਦੀ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕੀ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਇਨਸੋਲੇਸ਼ਨ, ਇਨਸੋਲੇਸ਼ਨ। ਸੋ ਸੈਕਿੰਡ ਆਪਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਦਾ ਕਰੈਕਟ ਆਨਸਰ, ਦੈਟ ਇਜ਼ ਇਨਸੋਲੇਸ਼ਨ, ਬੀ ਆਪਸ਼ਨ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਰਿਫਲੈਕਟ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਵਾਪਸ ਚਲੀ ਜਾਂਦੀਆਂ ਯੂਨੀਵਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕੀ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਐਲਬੀਡੋ, ਐਲਬੀਡੋ ਬੋਲਿਆ। ਸੋ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ, ਦੋਨੋਂ ਹੀ ਟਰਮਸ ਤੁਸੀਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣੇ ਹੈ, ਇਨਸੋਲੇਸ਼ਨ ਐਂਡ ਐਲਬੀਡੋ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਸੋ ਜੋ ਅਰਥ ਦੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਇਨਸੋਲੇਸ਼ਨ, ਅਤੇ ਜੋ ਰਿਫਲੈਕਟ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਉਹਨੂੰ ਐਲਬੀਡੋ। ਸੋ ਬੀ ਆਪਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਦਾ ਕਰੈਕਟ ਆਨਸਰ, ਦੈਟ ਇਜ਼ ਇਨਸੋਲੇਸ਼ਨ। ਅਰਥ ਦੀ ਜੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਅਰਥ ਇਜ਼ ਆਲਸੋ ਨੋਨ ਐਸ ਬਲੂ ਪਲੈਨਟ, ਸੋ ਅਰਥ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕੀ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ, ਬਲੂ ਪਲੈਨਟ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਸੋ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ ਬੀ ਆਪਸ਼ਨ। ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ 'ਤੇ। ਸੋ ਸੈਕਿੰਡ ਕੁਐਸਚਨ ਦੇਖੋ ਕੀ ਹੈ, ਦਾ ਫਸਟ ਬਾਇਓਸਫੀਅਰ ਰਿਜ਼ਰਵ ਦੈਟ ਵਾਜ਼ ਸੈਟ ਅਪ ਇਨ ਇੰਡੀਆ ਇਨ 1986। ਸੋ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲਾ ਬਾਇਓਸਫੀਅਰ ਰਿਜ਼ਰਵ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਜੀ ਮੰਡਲ ਰਿਜ਼ਰਵ, 1986 ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨੂੰ ਕੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ, ਸੈਟਅਪ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ। ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਆਪਾਂ ਦੱਸਣਾ ਕੀ, ਨੰਦਾ ਦੇਵੀ, ਨੀਲਗਿਰੀ, ਨੌਕਰੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਮਾਨਸ। ਹਾਂਜੀ, ਸੋ ਸੈਕਿੰਡ ਕੁਐਸਚਨ ਦਾ ਆਨਸਰ। ਸੋ ਕਾਫੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ ਜੀ ਵੀ। ਸੋ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਬਾਇਓਸਫੀਅਰ ਰਿਜ਼ਰਵ ਸੀ, ਜੋ ਕਿ 1986 ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੈਟਅਪ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ, ਇਹਦਾ ਨਾਮ ਸੀਗਾ ਜੀ ਨੀਲਗਿਰੀਸ। ਸੋ ਬੀ ਆਪਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਦਾ ਕਰੈਕਟ ਆਨਸਰ, ਦੈਟ ਇਜ਼ ਨੀਲਗਿਰੀਸ। ਸੋ ਨੀਲਗਿਰੀਸ ਕਿੱਥੇ ਹੈ, ਇਹ ਆਪਣੇ ਸਾਊਥ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੈਸਟਰਨ ਘਾਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ ਆਪਣੇ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਬਾਇਓਸਫੀਅਰ ਰਿਜ਼ਰਵ ਸੀਗਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਯੂਨੈਸਕੋ ਵੱਲੋਂ ਇਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ, ਵੈਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ, ਯੂਨੈਸਕੋ ਵੱਲੋਂ ਇਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ 1986। ਸੋ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ ਨੀਲਗਿਰੀ। ਨੀਲਗਿਰੀ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਹੋਰ ਕੀ ਬੋਲਦੇ ਨੇ, ਇਟ ਇਜ਼ ਆਲਸੋ ਨੋਨ ਐਸ ਬਲੂ ਮਾਊਂਟੇਨਸ, ਇਹ ਵੀ ਆਪਾਂ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਹੈ ਨੀਲਗਿਰੀ ਹਿਲਸ ਨੂੰ, ਇੱਥੇ ਹਿਲਸ ਹੈ ਨੀਲਗਿਰੀਸ, ਇਹ ਬਲੂ ਮਾਊਂਟੇਨਸ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਬੋਲਦੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਸਾਊਥ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ ਈਸਟਰਨ ਘਾਟ, ਅਤੇ ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕੀ ਬੋਲਦੇ ਹਾਂ, ਵੈਸਟਰਨ ਘਾਟ। ਸੋ ਇਹ ਵੀ ਕਾਫੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਕੁਐਸਚਨ ਆਉਂਦਾ, ਜਿਹੜੇ ਨੀਲਗਿਰੀਜ਼ ਹੈ ਇੱਥੇ ਹੈ, ਇਹ ਈਸਟਰਨ ਘਾਟ ਨੂੰ ਵੈਸਟਰਨ ਘਾਟ ਦੇ ਨਾਲ ਕਨੈਕਟ ਵੀ ਕਰਦੇ। ਸੋ ਨੀਲਗਿਰੀ ਹਿਲਸ ਕਨੈਕਟ ਈਸਟਰਨ ਘਾਟ ਵਿਦ ਵੈਸਟਰਨ ਘਾਟ। ਸੋ ਇਹ ਵੀ ਕਾਫੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈ, ਜੋ ਆਪਣੇ ਈਸਟਰਨ ਘਾਟ ਨੂੰ ਵੈਸਟਰਨ ਘਾਟ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜਦੇ ਆ ਵੀ ਨੀਲਗਿਰੀਜ਼, ਠੀਕ ਹੈ, ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ, ਯਾਦ ਹੈ। ਨੰਦਾ ਦੇਵੀ ਪੀਕਸ,
दिस इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट, नंदा देवी पीक्स कितने है जी उत्तराखंड के, ये भी याद रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है जी। सो सारे ऑप्शन इंपॉर्टेंट है, जो चीज़ इंपॉर्टेंट होगी उन्होंने जरूर डिस्कस करेंगे। सो नीलगिरीज इज द फर्स्ट बायोस्फीयर रिजर्व, क्लियर है। यूनैसको की जो आप गल करिए, यूनैसको के अपन हैडक्वाटर पूछे जाते हैं, दैट इज पैरिस, पैरिस इज द कैपिटल ऑफ फ्रांस। सो पैरिस फ्रांस के यूनैसको के हैडक्वाटर, क्लियर है जी। चलते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन दे, थर्ड देखो की है, विच ऑफ द फॉलोइंग इज कॉल्ड द लैंड ऑफ वाइट एलीफेंट्स। सो चिट्टे हाथियों की धरती को क्या जाता है, किनू कहते हैं, थाईलैंड, अफ्रीका, क्यूबा, टर्की या फिर नन ऑफ दीस। सो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, लैंड ऑफ वाइट एलीफेंट्स आप दसना है किनू कहते हैं। सो पवनदीप जी ने आंसर दिता है ए ऑप्शन, ओके। सिमू सिद्धू ए, वेरी गुड। सो ए ऑप्शन इज द करैक्ट आंसर, दैट इज थाईलैंड। सो थाईलैंड के आप मैक्सीम अमाउंट के वाइट एलीफेंट्स मिल जाते हैं, तो वाइट एलीफेंट्स थायल थाईलैंड की जी रॉयल पावर है उसका प्रतीक भी है, थाईलैंड की पावर का प्रतीक भी है, दैट इज वाइट एलीफेंट्स, ठीक है जी। सो थाईलैंड की कैपिटल की जो गल करिए, थाईलैंड की कैपिटल है जी बैंकॉक, बैंकॉक इज द कैपिटल ऑफ थाईलैंड। अफ्रीका एक कॉन्टीनेंट है, इस कॉन्टीनेंट आप डार्क कॉन्टीनेंट भी बोल देने। टर्की, टर्की की कैपिटल है जी अंकारा, ठीक है जी। टर्की ने रीसेंटली अपना नाम चेंज कर लिया, करंट अफेयर के विच आप याद रखना है, इन्हें नाम चेंज करके की रखे हैं, टर्की ए, ठीक है जी। एंड टर्की इज नोन एज सिख मैन ऑफ यूरोप, इन सिख मैन ऑफ यूरोप भी बोलिया जाता है टर्की नू, ये भी आप याद रखना है। एंड क्यूबा, ठीक है जी, क्यूबा की कैपिटल की है, दैट इज हवाना, हवाना इज द कैपिटल ऑफ क्यूबा। सो सारी इंपॉर्टेंट कैपिटल्स है जो नाल नाल मैं इंफॉर्मेशन दस रहे, इन भी जरूर तुम नोट कर लेना। सो लैंड ऑफ वाइट एलीफेंट्स किन बोलते हैं, दैट इज थाईलैंड। चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे, अगला क्वेश्चन देखो की है, फोर्थ, विच एटमोसफेयरिक लेयर्स कंटेन ओजोन लेयर। सो ओजोन परत आपको कौन-कौन एटमोसफेयरिक लेयर्स देखने को मिलती, मीजोस्फेयर, एक्सोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर या फिर आइनोस्फेयर। सो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट नंबर ऑफ टाइम्स एग्जाम के रिपीट होंगे क्वेश्चन, ओजोन लेयर आप दसना है कि लेयर के देखने मिलती। हाँ जी, सैशन अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ सैशन में लाइक एंड शेयर कर दौ। पवनदीप सी, ओके, वेरी गुड। सो ओजोन लेयर आप कितने देखने मिलती है, दैट इज स्ट्रैटोस्फीयर। सो स्ट्रैटोस्फीयर के ओजोन लेयर मिलती है, ओजोन परत, तो ओजोन लेयर है जी आप किस तो प्रोटेक्ट करती है, इट प्रोटेक्ट्स फ्रॉम यूवी रेस, अल्ट्रा वायलेट रेस तो अपन प्रोटेक्ट करती है। ओजोन का फॉर्मूला की होंगे, दैट इज ओ थ्री, ठीक है जी। लेकिन जे यही ओजोन ट्रोपोस्फेयर के आ जाए, ये उत्थे आके बैड ओजोन बन जाती है, लेकिन स्टैटोस्फेयर के गुड ओजोन है, ठीक है जी। सो इंपॉर्टेंट है, दैट इज स्टैटोस्फेयर, क्लियर है। सो ओजोन लेयर, चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे, फिफ्थ क्वेश्चन देखो की है, विच इज़ द लार्जेस्ट पेनिनसुलर रिवर इन इंडिया। सो भारत की सब तो वड्डी प्रायद्वीपीय नदी केड़ी, पेनिनसुलर, कृष्णा, गोदावरी, कावेरी या फिर महानदी। सो वेरी इंपॉर्टेंट, ये अपने पेनिनसुलर इंडिया दी या फिर साउथ इंडिया दी सब तो लार्जेस्ट रिवर है, सो ये केड़ी है। सिमरन सिद्धू, सिमू सिद्धू, बी पवनदीप बी, वेरी गुड। सो बी ऑप्शन इज द करेक्ट आंसर, दैट इज गोदावरी। सो गोदावरी नदी है ए लार्जेस्ट पेनिनसुलर रिवर है, एंड इट इज ऑल्सो लॉन्गेस्ट पेनिनसुलर रिवर। सो लॉन्गेस्ट पेनिनसुलर रिवर भी है, लंबी भी है, चौड़ी भी है, तो यदि लेंथ की जो आप गल करिए 1465 किलोमीटर यदि लेंथ है। कितों निकलती है, त्रंबकेश्वर तो निकलती है, त्रंबकेश्वर, त्रंबकेश्वर एक जगह का नाम है जो कि है महाराष्ट्र के विच। सो याद रखना है महाराष्ट्र त्रंबकेश्वर के विचों गोदावरी नदी निकलती है। गोदावरी नूं आपां होर की बोल देने, इनू आपां दक्षिण गंगा भी बोल देने, ओल्ड गंगा भी बोल देने, बूढ़ी गंगा भी बोल देने, एंड वृद्ध गंगा भी इनू आपां बोल देने, वृद्ध गंगा।
ਸੋ ਇਹ ਸਾਰੇ ਨਾਮ ਕਿਹਦੇ ਹੈ ਗੋਦਾਵਰੀ ਦੇ ਸੋ ਲੋਂਗੈਸਟ ਵੀ ਹੈ ਲਾਰਜੈਸਟ ਵੀ ਹੈ ਪੈਨਿਨਸੂਲਰ ਰਿਵਰ ਮਹਾਨਦੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ 857 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੀ ਲੈਂਥ ਹੈ ਮਹਾਨਦੀ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਕਾਵੇਰੀ ਕਾਵੇਰੀ ਨਦੀ ਨੂੰ ਬੋਲਦੇ ਹੈ ਗੰਗਾ ਆਫ ਸਾਊਥ ਅਤੇ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਨਦੀ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਇੱਕ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਡੈਮ ਹੈ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਨਾਗ ਅਰਜੁਨ ਸਾਗਰ ਡੈਮ ਸੋ ਇਹ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾਂਦਾ ਨਾਗ ਅਰਜੁਨ ਸਾਗਰ ਡੈਮ ਕਿਹੜੀ ਨਦੀ 'ਤੇ ਬਣਿਆ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਨਦੀ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ ਫੇਮਸ ਅਮਰਾਵਤੀ ਜੋ ਕਿ ਆਂਧਰਾ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੀ ਕੈਪੀਟਲ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨਾ ਨਦੀ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਸੋ ਇਹ ਵੀ ਸਾਰੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਐਂਡ ਯੂਸਫੁਲ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਨਾਲ ਨਾਲ ਜ਼ਰੂਰ ਧਿਆਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਲੀਅਰ ਹੈ ਜੀ ਚੱਲਦੇ ਆਪਣੇ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ 'ਤੇ ਸਿਕਸ ਕੁਐਸਚਨ ਦੇਖੋ ਕੀ ਹੈ ਪੈਂਥੇਰਾ ਟਿਗ੍ਰਿਸ ਇਜ਼ ਦਾ ਸਾਇੰਟੀਫਿਕ ਨੇਮ ਆਫ ਸੋ ਪੈਂਥੇਰਾ ਟਿਗ੍ਰਿਸ ਕਿਹਦਾ ਸਾਇੰਟੀਫਿਕ ਨੇਮ ਹੈ ਪੈਂਥਰ ਦਾ ਟਾਈਗਰ ਦਾ ਵੇਲ ਦਾ ਜਾਂ ਫਿਰ ਗੋਟ ਦਾ ਸੋ ਦੇਖੋ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਵੀ ਸਾਇੰਟੀਫਿਕ ਨੇਮਸ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਇਗਜ਼ਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਹੇ ਉਹ ਸਾਇੰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿ ਲਓ ਜਾਂ ਸਟੈਟਿਕ ਜੀਕੇ 'ਚ ਕਹਿ ਲਓ ਸੋ ਜੋਗ੍ਰਾਫੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮੈਂ ਸੈਸ਼ਨ ਨੂੰ ਐਡ ਕੀਤਾ ਇਸ ਕੁਐਸਚਨ ਨੂੰ ਐਡ ਕੀਤਾ ਸੋ ਪੈਂਥੇਰਾ ਟਿਗ੍ਰਿਸ ਇਜ਼ ਦਾ ਸਾਇੰਟੀਫਿਕ ਨੇਮ ਆਫ ਟਾਈਗਰ ਸੋ ਬੀ ਆਪਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਦਾ ਕਰੈਕਟ ਆਨਸਰ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਟਾਈਗਰ ਬਿਕੋਜ਼ ਟਾਈਗਰ ਕੀ ਆਪਣਾ ਨੈਸ਼ਨਲ ਐਨੀਮਲ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਸੋ ਪੈਂਥੇਰਾ ਟਿਗ੍ਰਿਸ ਕਲੀਅਰ ਹੈ ਇਹ ਕਿਹਦਾ ਸਾਇੰਟੀਫਿਕ ਨੇਮ ਹੈ ਟਾਈਗਰਸ ਦਾ ਹਿਊਮਨ ਬੀਂਗਸ ਦੀ ਜੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਹਿਊਮਨ ਬੀਂਗਸ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਾਇੰਟੀਫਿਕ ਨੇਮ ਕੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੋਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੋਮੋਸੇਪੀਅਨਸ ਸੋ ਹੋਮੋਸੇਪੀਅਨਸ ਕਿਹਨੂੰ ਬੋਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹਿਊਮਨ ਬੀਂਗਸ ਨੂੰ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਪੀਕੋਕ ਦੀ ਜੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਪੀਕੋਕ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਬੋਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਪੈਵੋਕ੍ਰਿਸਟੇਟਸ ਸੋ ਪੈਵੋਕ੍ਰਿਸਟੇਟਸ ਇਜ਼ ਦਾ ਸਾਇੰਟੀਫਿਕ ਨੇਮ ਆਫ ਪੀਕੋਕ ਐਂਡ ਪੀਕੋਕ ਕੀ ਹੈ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦਾ ਨੈਸ਼ਨਲ ਬਰਡ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਸੋ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਾਇੰਟੀਫਿਕ ਨੇਮਸ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ ਸਿੰਪਲੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੀ ਲਿਸਟ ਆਪਣੇ ਨੋਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਿਆਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਠੀਕ ਹੈ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਸਾਇੰਟੀਫਿਕ ਨੇਮਸ ਦੀ ਦੈਨ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦਿਨ ਆਪਾਂ ਕਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਡਿਸਕਸ ਕਰ ਲਾਂਗੇ ਠੀਕ ਹੈ ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦਾ ਹੋਮਵਰਕ ਫੋਰ ਯੂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੇਸਿਸ 'ਤੇ ਹੀ ਸਾਇੰਟੀਫਿਕ ਨੇਮਸ ਸਾਰੇ ਕਾਪੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਨੋਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖ ਲੈਂਗੇ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਸਾਇੰਟੀਫਿਕ ਨੇਮਸ ਕਲੀਅਰ ਹੈ ਚਲੋ ਚਲਦੇ ਨੈਕਸਟ ਕੁਐਸਚਨ 'ਤੇ ਸੈਵਨ ਕੁਐਸਚਨ ਦੇਖੋ ਕੀ ਹੈ ਦਾ ਇੰਪੈਕਟ ਆਫ ਗ੍ਰੀਨ ਰੈਵੋਲਿਊਸ਼ਨ ਵਾਜ ਫੈਲਟ ਮੋਸਟ ਇਨ ਦਾ ਕੇਸ ਆਫ ਯਾਨੀ ਕਿ ਹਰਿਤ ਕ੍ਰਾਂਤੀ ਦਾ ਪ੍ਰਭਾਵ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕਿਸ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ ਵੀਟ ਰਾਈਸ ਪਲਸਿਸ ਜਾਂ ਫਿਰ ਕੋਲ ਸੋ ਕਾਫੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ ਜਦੋਂ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰਿਤ ਕ੍ਰਾਂਤੀ ਆਈ ਸੀ ਹੈ ਨਾ ਮੈਕਸੀਮਮ ਆਪਾਂ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ ਉਦੋਂ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਸੋ ਇਹੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਗਿਆ ਵੀ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਦੋਂ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਹੈ ਫਸਲ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਗਾਈ ਗਈ ਸੀ ਆਪਣੇ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋ ਸਿੰਮੀ ਸਿੰਮੂ ਸਿੱਧੂ ਇਹ ਆਪਸ਼ਨ ਬੇਅੰਤ ਕੌਰ ਢਿੱਲੋਂ ਇਹ ਆਪਸ਼ਨ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਸੋ ਇਹ ਆਪਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਦਾ ਕਰੈਕਟ ਆਨਸਰ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਵੀਟ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਵੀਟ ਯਾਨੀ ਕਿ ਕਣਕ ਵੀਟ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ ਠੀਕ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਗ੍ਰੀਨ ਰੈਵੋਲਿਊਸ਼ਨ ਦਾ ਪ੍ਰਭਾਵ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਸੀ ਸੋ ਇਹ ਆਪਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਦਾ ਕਰੈਕਟ ਆਨਸਰ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਵੀਟ ਕਲੀਅਰ ਹੈ ਸੋ ਵੀਟ ਇਜ਼ ਦਾ ਕਰੈਕਟ ਆਨਸਰ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਗ੍ਰੀਨ ਰੈਵੋਲਿਊਸ਼ਨ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਸੀ 1966-67 ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਮੈਕਸੀਮਮ ਟਾਈਮ ਪੀਰੀਅਡ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਗ੍ਰੀਨ ਰੈਵੋਲਿਊਸ਼ਨ ਆਪਣੇ ਹਰਿਤ ਕ੍ਰਾਂਤੀ ਹੈ ਜੋ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਕਲੀਅਰ ਹੈ ਰਾਈਸ ਯਾਨੀ ਕਿ ਚਾਵਲ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਕੁਐਸਚਨ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਰਾਈਸ ਬਾਊਲ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਸੋ ਰਾਈਸ ਬਾਊਲ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਕਿਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਆਂਧਰਾ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਕੋਲ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਿਓਰੈਸਟ ਫੋਰਮ ਪੁੱਛੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਸਭ ਤੋਂ ਪਿਓਰ ਕੋਇਲਾ ਕਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਐਂਥਰਾਸਾਈਟ ਸੋ ਐਂਥਰਾਸਾਈਟ ਇਜ਼ ਦਾ ਪਿਓਰੈਸਟ ਫੋਰਮ ਆਫ ਕੋਲ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਪਲਸਿਸ ਯਾਨੀ ਕਿ ਦਾਲਾਂ ਸੋ ਪਲਸਿਸ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਪਣੀ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੱਥੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋ ਮੱਧ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਕਸੀਮਮ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪਲਸਿਸ ਦੀ ਦਾਲਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਕਲੀਅਰ ਹੈ ਸੋ ਇਹ ਆਪਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਦਾ ਕਰੈਕਟ ਆਨਸਰ ਨੈਕਸਟ ਦੇਖਦੇ
8th क्वेश्चन है द आउटर मोस्ट लेयर ऑफ द सन इज नोन एज अपने सूरज की सब तो बाहरली परत नूं की बोलदे क्रोमोस्फेयर फोटोस्फेयर रेडियोएक्टिव जोन या फिर कोरोना सो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आउटर मोस्ट लेयर नूं आपां की बोलदे हाँ जी सो पवनदीप जी ने आंसर दिता है कोरोना वेरी गुड सो डी ऑप्शन इज द करेक्ट आंसर दैट इज कोरोना आउटर मोस्ट लेयर है सो सन की जी बिल्कुल बाहर वाली परत है दिस वन है ना सो ये बिल्कुल बाहर वाली परत है इनू आप बोलते हैं कोरोना सो ये अपन कदों देखने मिलती है जदों सोलर एक्लिप्स होंगे सोलर एक्लिप्स यानी कि सूरज ग्रहण सो जदों सूरज ग्रहण लगता है उदों अपन देखने मिलती है कोरोना तो बिल्कुल जी सेंटर वाली सरफेस है इनू आप बोलते हैं इनू आप बोलते हैं फोटोसफीयर जी बिल्कुल सेंटर के चमकदार जिद आप अख भी नहीं मिला सकते वह होंगी है फोटोसफीयर ठीक है सो दैट इज़ अबाउट सन सो बिल्कुल आउटरमोस्ट लेयर कि होंगी है दैट इज़ कोरोना सो डी ऑप्शन इज द करेक्ट क्लीयर है चल दे नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखो रिंग ऑफ फायर इज फाउंड कॉमनली इन सो रिंग ऑफ फायर आपको कितने देखने को मिलती है पैसिफिक क्वेश्चन अटलांटिक क्वेश्चन इंडियन ओशन या फिर आर्कटिक ओशन सो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है रिंग ऑफ फायर एक तरीके की रिंग है ऐदा दी ठीक है रिंग ऑफ फायर इनू क्यों बोलते हैं इनू तां बोलते हैं बिकॉज इतने मैक्सिमम एरियाज है वोलकैनोज का मतलब इतने दुनिया के सब तो ज़्यादा वोलकैनोज है ज्वालामुखी है आई थिंक इतने 452 के अराउंड वोलकैनोज है मैक्सिमम इतने अर्थक्वेक देखने को मिलता है सो एक एरिया पर्टिकुलर वो कितने अपन देखने को मिलता है ये मिलता है जी पैसिफिक ओशन के ठीक है जी सो ए ऑप्शन इज द करैक्ट आंसर यानी कि पैसिफिक ओशन की एक बाउंड्री आप कह सकते हैं जिदे विच अपन रिंग ऑफ फायर देखने को मिलती है ठीक है जी सो ए ऑप्शन इज द करैक्ट आंसर दैट इज पैसिफिक ओशन तो पैसिफिक ओशन सब तो लार्जेस्ट ओशन भी है वैसे एंड पैसिफिक ओशन सब तो डीपेस्ट ओशन भी है सब तो डूंगा ओशन भी कि दैट इज पैसिफिक क्लीयर है सो ए ऑप्शन इज द करैक्ट आंसर इतने अपन रिंग ऑफ फायर देखने को मिलती है वेरी गुड सारे का आंसर मोस्टली ठीक से पवनदीप जी का गलत हो गया चलो नेक्स्ट देखते 10th क्वेश्चन है द वर्ल्ड्स लार्जेस्ट एंड डीपेस्ट रेल टनल जिदा नाम है गोटहार्ड बेस टनल इज लोकेटेड इन विच कंट्री सो दुनिया की सब तो वड्डी ते डूंगी एक रेल सुलंग है जिदा नाम है गोटहार्ड बेस टनल केड़े देश दे विच बेल्जियम ऑस्ट्रिया वियना सॉरी स्विट्जरलैंड या फिर स्वीडन सो दुनिया की सब तो वड्डी वड्डी जिहड़ी है रेल टनल है रेलवे की टनल है ठीक है जी ये दसना आपां केड़ी कंट्री दे विच सो सब तो लंबी है 57 किलोमीटर लोंग एक रेलवे टनल है सो ए है जी स्विट्जरलैंड सो सी ऑप्शन इज द करेक्ट आंसर दैट इज स्विट्जरलैंड क्लियर है सो स्विट्जरलैंड विच है स्विट्जरलैंड दे कैपिटल की है दैट इज बर्न करंसी है स्विट्जरलैंड दी स्विस फ्रैंक एंड स्विट्जरलैंड नूं आपां होर की बोलते हैं इन्हों आपां बोलते हैं प्ले ग्राउंड ऑफ यूरोप प्ले ग्राउंड ऑफ यूरोप भी स्विट्जरलैंड नूं बोले इस तो अलावा स्विट्जरलैंड को कश्मीर ऑफ यूरोप भी बोलया जाता है ऑस्ट्रिया ऑस्ट्रिया की कैपिटल है जी वियना वियना दे विच अपन इंपॉर्टेंट हेडक्वार्टर पूछे जाते हैं दैट इज ओपेक ओपेक के हेडक्वार्टर कितने हैं वियना दे विच ओपेक दे फुल फॉर्म की है ऑर्गनाइजेशन ऑफ पेट्रोलियम एक्सपोर्टिंग कंट्रीज ये भी अपन याद क्लियर है बेल्जियम बेल्जियम की कैपिटल है जी ब्रूसल्स तो ब्रूसल्स के विच अपन हेडक्वार्टर देखने को मिलता है नेटो दे नेटो एक मिलिट्री ऑर्गनाइजेशन है एंड नेटो की फुल फॉर्म है नॉर्थ एटलांटिक ट्रीटी ऑर्गनाइजेशन क्लियर है सो इंपॉर्टेंट है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गनाइजेशन सो इंपॉर्टेंट है जी सारी चीज़ें ध्यान रखनी है हेडक्वार्टर सारी चीज़ें जो इंपॉर्टेंट बनती हैं उस पर डिस्कस कर रहे हैं
चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे, 11th क्वेश्चन देखो कि है मार्बल। मार्बल इज द मेटामॉर्फिक रॉक ऑफ सैंडस्टोन, लाइमस्टोन, ग्रेनाइट या फिर क्ले। सो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मार्बल, आप अगर अंदर भी यूज करते हैं मार्बल। सो एक मेटामॉर्फिक रॉक है। देखो मेटामॉर्फिक का मतलब की होंगे, जो मार्बल के उत्ते टेंपरेचर का इफेक्ट रहा तो प्रेशर का इफेक्ट रहा। मार्बल के उत्ते नहीं बेसिकली ये रहा लाइमस्टोन, यानी कि जो लाइमस्टोन के टेंपरेचर के प्रेशर का इफेक्ट रहा यही लाइमस्टोन है जोड़ा कि कन्वर्ट हो जाता है मार्बल। ठीक है जी। सो याद रखना है बी ऑप्शन इज द करेक्ट आंसर, दैट इज लाइमस्टोन। लाइमस्टोन की होंगे चूना पत्थर, कैल्शियम कार्बोनेट इन बोलते हैं CaCO3। मेनली कंपोजिशन ये कैल्शियम की होंगी है। सो कैल्शियम कार्बोनेट होंगे जो अपना लाइमस्टोन उत्ते जो टैंपरेचर के प्रैशर का फैक्टर होगा वो कि बदल जाता है मार्बल। क्लीयर है। तो मार्बल एक ही है मैटामॉर्फिक रोग है ये आप याद रख। सो बी ऑप्शन इज द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट देखो 12th क्वेश्चन है, इन टर्म्स ऑफ एरिया इंडिया इज डैश लार्जेस्ट कंट्री ऑफ द वर्ल्ड। सो दुनिया की किनवे नंबर से सब तो वड्डा देश है इंडिया, सैकेंड, फोर्थ, सिक्स्थ या फिर सैवंथ। एरिया वाइज आप दसना। सो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एरिया वाइज आप गल करिए इंडिया दुनिया के किनवे नंबर से सब तो वड्डी कंट्री है। हाँ जी सो आंसर करो सिमू 7, ओके वेरी गुड। सो डी ऑप्शन इज द करेक्ट आंसर, दैट इज 7th। सो इंडिया 7वें नंबर पे सबसे बड़ी कंट्री है, दैट इज 7th लार्जेस्ट कंट्री अकॉर्डिंग टू एरिया। फर्स्ट नंबर पे केड़ी है? रशिया। ठीक है, ये भी आप याद रखनी है, पहले नंबर पे है रशिया। क्लियर है। नेक्स्ट देख दें 13th क्वेश्चन, इंडिया एक्सपोर्ट्स आयरन ओर मेनली टू। सो भारत मुख्य तौर पर डैश नो लोहा निर्यात करता है। सो इंडिया लोहे नो किनू निर्यात करता है, जापान नो, भूटान, इंडोनेशिया या फिर रशिया नो। सो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंडिया मैक्सिमम लोहा किनू निर्यात करता है। सो इंडिया दुनिया के विच वैसे 5वें नंबर पर कंट्री है जिहड़ी सब तो ज़्यादा लोहे नू निर्यात करती है। सो इंडिया लोहा निर्यात करता जी जापान। सो ए ऑप्शन इज द करेक्ट आंसर, दैट इज जापान। कैपिटल है जापान दी टोक्यो। सो जापान नू इंडिया लोहा की करता है एक्सपोर्ट करता है। भूटान दी कैपिटल है जी थिम्पू। रशिया दी मॉस्को। इंडोनेशिया दी कैपिटल है ईस्ट कालीमंतान, जिहदे विच है नूसंतारा इहदी कैपिटल। क्लीयर है। सुयाद चलते नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन देखो की है 14th, विच ऑफ द फॉलोइंग इज द लार्जेस्ट रिवर इन द वर्ल्ड। सो दुनिया की सब तो वड्डी नदी, एमेजोन, यांगजे क्यांग, नील या फिर मिसिसिपी, मिसूरी। सो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, लार्जेस्ट रिवर आप दसनी है वर्ल्ड पे। सो आंसर करो फटाफट। सो इस क्वेश्चन का अपना करेक्ट आंसर हो चुका, दैट इज ए ऑप्शन एमेजॉन। सो एमेजॉन इज द लार्जेस्ट। सी किने आंसर दिता सी? परम सिद्धू। परम जी जड़ी नील नदी है, इट इज द लॉन्गेस्ट रिवर इन द वर्ल्ड। ठीक है, सो ध्यान रखियो लॉन्गेस्ट रिवर इन वर्ल्ड। जे लॉन्गेस्ट आ जाए तो नील है, जे लार्जेस्ट आ जाए तो एमेजॉन है। ठीक है, परम ध्यान रखना है। ठीक है बेअंत जी, ये क्वेश्चन थोड़ा गलत नहीं होना चाहिए सी, मोस्टली आप क्लास में डिस्कस किया है, सारे ही गलत दे रहे हो, बहुत गलत गल है। क्वेश्चन ध्यान नहीं पढ़िया या याद नहीं है, जो भी है, पर बहुत ही माड़ी गल है जो तुम आंसर दे रहे हो। सो बहुत बार आप क्लास में डिस्कस भी किया है, नील नदी लंबी है, एमेजॉन नदी लार्जेस्ट है। नील नदी लोंगेस्ट है, एमेजॉन लार्जेस्ट। ठीक है चलो चलते हैं अज के सैशन के अपने लास्ट क्वेश्चन पर। विद विच कंट्री इंडिया हैज़ द लॉन्गेस्ट इंटरनेशनल बाउंड्री। इंडिया की सब तो ज़्यादा बाउंड्री कितने लगती है, नेपाल, पाकिस्तान, चाइना या फिर बांग्लादेश। सो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यदा आंसर दे। सो ये भी अपना क्लास के बहुत बार पढ़िया क्वेश्चन, इंडिया की मैक्सिमम बाउंड्री किहड़े देश के नाल लगती है। कन्फ्यूज होने वाली कोई गल नहीं है।
परम ओके डी आंसर, बाकी सारे आंसर करो। बेअंत इस क्वेश्चन का आंसर करो फटाफट। सिमू ने डी देता है। डी, वेरी गुड। सो इंडिया सब तो ज़्यादा इंटरनेशनल बाउंड्री कैडी कंट्री ना शेयर करता है, दैट इज बांग्लादेश। 4096 किलोमीटर की जी अपनी बाउंड्री है वो इंडिया बांग्लादेश के नाल शेयर कर। सो बांग्लादेश की कैपिटल है ढाका, पाकिस्तान की कैपिटल है जी इस्लामाबाद, नेपाल की कैपिटल है काठमांडू एंड चाइना की कैपिटल है बीजिंग। क्लियर। सो इंडिया सब तो ज़्यादा बांग्लादेश के नाल अपनी बाउंड्री शेयर। चलो, सो ए सी अपना एज अ सैशन। आई होप तुम्हें सैशन अच्छा लग गया। सैशन अच्छा लग गया तो लाइक एंड शेयर कर दियो। सो इसी तरीके नाल चैनल जुड़े रहो। अपैक्स इंस्टीट्यूट यूट्यूब चैनल सारे ज्वाइन कर। सो मिलते हैं फिर अपने नेक्स्ट पार्ट के विच। आज लिए इन्ना ही करते हैं, साइनिंग आउट ऑफ द सैशन। सो टिल देन थैंक यू एंड बेस्ट ऑफ लक। गॉड ब्लेस यू ऑल।